अच्छा बेबी सुनो, हाँ बोलो। मुझे ना नींद आ रही है। गुड नाइट। गुड नाइट बेबी। पर सुनो, हाँ? फोन मत कट करना प्लीज। अरे बेबी सुनो, मैं बहुत खराटे लेता हूँ। तो क्या हुआ बेबी, मुझे तुम्हारे खराटे भी सुनने हैं। जिसकी आवाज इतनी अच्छी है उसके खराटे कितने क्यूट होंगे। ओके ठीक है।